जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल टेस्ट ऑफ वर्ल्ड पे। और आज हम बनाने जा रहे हैं भोग के लिए प्रसाद, जो कि है छोले और हलवे का। तो चलिए हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो हमने हलवा बनाने के लिए कढ़ाई में घी गरम कर लिया है और यहाँ पे हम सूजी ऐड कर रहे हैं। सूजी हमारी 250 ग्राम है और जो हमारा घी था वो 150 ग्राम था। तो हम ऐड करके इसे कंटिन्यू अब मिलाएंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी के साथ, ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और कंटिन्यू हमें इसे चलाना पड़ेगा। हम इसको हल्की आंच में भूजेंगे और हल्की आंच में भूजते हुए इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और साथ में इसकी हल्की सी खुशबू भी आने लग जाएगी। तो गाइस इसको कंटिन्यू हिलाते रहिएगा ताकि ये नीचे बैठे नहीं। और यहाँ पे हम इसमें कुटी हुई इलायची ऐड कर रहे हैं इसी स्टेज पे, ताकि इसमें थोड़ी सी हल्की सी इलायची की खुशबू आती रहे साथ में। तो देखिए गाइस, इसमें हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब मैं यहाँ पे इसी स्टेज पे इसमें पानी ऐड करूँगी। तो मैंने अभी थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि ये थोड़ा सा मिक्स हो जाए। और फिर आप देखिए, इसमें हम अपने अकॉर्डिंग जितना पानी ऐड कर सकते हैं सूजी के अकॉर्डिंग, क्योंकि सूजी पानी पीता है। तो हम यहाँ पे पानी ऐड कर लिया और इसे कंटिन्यू हिलाएंगे जब तक कि ये अच्छे से फूल ना जाए सूजी इसके अंदर। तो गाइस इसको मिला लेंगे। और आप मेरे प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ये चीनी हमने यहाँ पे ली है, चीनी ऐड कर दी। ये स्टेज पे हम चीनी भी ऐड कर देंगे। यहाँ पे सूजी हमारी फूल चुकी है, हमने यहीं पे चीनी ऐड कर दी है। और इसको 2 से 3 मिनट इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। ये हो रहा है मिक्स हमारा, और साथ में ही अब हमारा ये हो चुका है। बस 1 से 2 मिनट, ये रेडी हो गया हमारा। अब हम इसको निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। देखिए गाइस, इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी का हलवा बिल्कुल बेटर होता है। इसके साथ ही हम काले चने बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पे हम ले रहे हैं हरी मिर्चें, हरा धनिया और सूखा धनिया, बारीक कटी हुई अदरक, 1 टीस्पून लाल मिर्च और 1 टीस्पून जीरा। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम कर ली और इसमें घी ऐड कर दिया मैंने। आप घी या रिफाइन किसी में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा घी गरम हो चुका है। मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ ज़ीरा। इसे थोड़ा सा कुक होने देंगे और साथ में हम यहाँ पे ऐड कर देंगे इसमें अपनी बारीक कटी हुई अदरक ऐड कर दी। और सूखा धनिया भी हम इसी स्टेज पे ऐड कर देंगे। सारी धनिया ऐड कर ली हमने। इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें लाल मिर्च भी ऐड कर लेंगे अपनी, वो भी ऐड कर ली। थोड़ा सा हिला लेंगे। और यहाँ पे मैं इसमें 1 टीस्पून गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, यहाँ पे ऐड कर लेंगे। और इसमें हरी मिर्ची यहाँ पे मैंने ऐड कर दी। इसके मैंने नीचे से पॉइंट इसका कट कर दिया था ताकि ये फटे नहीं। यहाँ पे हमने ऐड कर लिए काले चने। इसको हमने ओवरनाइट पानी में भिगो के रखा था और 4 से 5 सीटी में हमने इसको पकाया था। तो गाइस इसका जब तक पानी ना सूख जाए तब तक इसको हम पकाएंगे। तो हमारा ये हो चुका है। तो ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है गाइस। तो गाइस ये देखिए, ये मेरी प्लेट यहाँ पे सजा रही हूँ मैं अपनी। तो गाइज़ आपको अगर ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। हम फिर मिलेंगे आपसे नई रेसिपी के साथ।